मैं आपको बताऊंगा MSI मेजी 321 सब अलार्म घड़ी कैसे सक्षम करें। इसे करने के लिए सेटिंग्स खोलने के लिए बैक बटन पर क्लिक करें, फिर गेमिंग पर जाएं, दाईं ओर जाएं और अलार्म घड़ी पर जाएं, फिर दाईं ओर जाएं और आप इसे 15 मिनट, आधे घंटे, 45 मिनट या 1 घंटे के लिए सेट कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो आप इसे बदल भी सकते हैं और रुई आप इसे रखने के लिए स्थान पर जा सकते हैं। बाएं ऊपर दाएं, ऊपर बाएं, नीचे दाएं नीचे या कस्टमाइज़ करें। जब आप इसे कस्टमाइज़ पर रखते हैं तो आप इसे खुद हिला सकते हैं और अब आप वापस जा सकते हैं और अब यह सेट हो। आज के लिए बस इतना ही। लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे